नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका के गाइड में। इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूँ 41 टॉप साउंड इफेक्ट। जी हाँ दोस्तों, आप अगर एक कॉमेडी वीडियो क्रिएटर हैं और इंटरटेनमेंट वीडियो क्रिएटर हैं तो आपको चाहिए साउंड इफेक्ट जो वीडियो के बैकग्राउंड में इस्तेमाल करते हैं। तो गाइज मैं आपके लिए जो है टॉप ट्रोल साउंड इफेक्ट लाया हूँ पॉपुलर, जो आप अपने वीडियो के बैकग्राउंड में सेट करके आप अपने वीडियो की क्वालिटी को इन्हेंस कर सकते हैं। तो गाइज आपको क्या करना है, इस वीडियो को लास्ट तक देखना है, क्योंकि मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड लिंक दे दूंगा। आप उस लिंक पे क्लिक करके डायरेक्टली 41 साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए गाइज, हम आपको यहाँ पर कुछ साउंड इफेक्ट को प्ले करके सुना देता हूँ आपको। हाँ, साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने का लिंक गाइज मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा हूँ, आप उस पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइज ये साउंड इफेक्ट मैंने आपके लिए बहुत मेहनत से ढूंढ कर लाया हूँ। तो गाइज आपको क्या करना है, इस वीडियो को जरूर लाइक करना, और गाइज अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना है। तो गाइज ये जो साउंड इफेक्ट है ये बिल्कुल 100% फ्री है, आपको इस पर किसी भी प्रकार का कॉपीराइट क्लेम नहीं आएंगे। तो गाइज आपको क्या करना है, ये साउंड इफेक्ट को अपने वीडियो में इस्तेमाल कर। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइए, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उस वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुँच पाए। तो चलिए गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।